बेटा जाने दो बेटा, वो अपने मम्मी के पास जा रहा है, जाने दो उसको, जाने दो। हाँ बाय बोल दो, बाय बोलो उसको, मम्मी के पास जाने दो। पूंछ को मत पकड़ो, उसको दर्द देगा। ओए क्यों पकड़ रही हो उसको, पूंछ को बेटा, दर्द देगा बेटा। चलो अब छुट्टी हो गया ना, चलो घर चलो। हाँ रो रहा है बेटा, कैसे कर रहा है, रो रहा है। मम्मी पास जाऊंगा हो रहा है। हाँ बेटा मम्मी पास